السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، خطبة طارق بن زياد عند فتح الأندلس. أيها الناس، أين المفر؟ البحر من ورائكم والعدو أمامكم، وليس لكم والله إلا الصدق والصبر. واعلموا أنكم في هذه الجزيرة أضيع من الأيتام في مأدبة اللئام، وقد استقبلكم عدوكم بجيشه وأسلحته وأقواته موفورة، وأنتم لا وزر لكم إلا سيوفكم، ولا أقوات إلا ما تستخلصونه من أيدي عدوكم. وإن امتدت بكم الأيام على افتقاركم ولم تنجزوا لكم أمرا ذهب ريحكم. بڑی بلاغت ہے اس خطبے کے اندر. کہتے ہیں، اے لوگوں، بھاگنے کی جگہ کہاں ہے؟ سمندر تمہارے پیچھے ہے اور دشمن تمہارے آگے ہے. وَلَيْسَ لَكُمْ وَاللَّهِ إِلَّا الصِّدْقُ وَالصَّبْرُ، اور تمہارے لیے بخدا کوئی چارہ کار نہیں سوائے سچائی اور صدق عمل اور صبر و ثابت قدمی کے. صدق سے یہاں مراد قوت عمل ہے، پامردی اور استقلال ہے. استقلال اور صبر و ثابت قدمی، یہی تمہارے لیے ایک نجات کا اور فتح و کامرانی کا ذریعہ ہے. وَعْلَمُوا، اور اے لوگوں جان لو، أَنَّكُمْ فِي هَذِهِ الْجَزِيرَةِ، کہ تم اس جزیرے کے اندر. اضیع من الایتام فی مأدبۃ اللئام، اس جزیرے کے اندر تم اس سے بھی زیادہ گئے گزرے ہو اور ضائع ہونے والے ہو اور بیکار ہو. ضائع کا اس میں تفضیل اضیع، زیادہ ناکارا اور زیادہ ضائع و برباد ہو، جتنا کہ یتیم بچے کمینوں کے دسترخوان پر ہوتے ہیں. یہ تعبیر بڑی عمدہ ہے. الایتام فی مأدبۃ اللئام، کمینوں کے دسترخوان پر یتیم بچے، ان کو دھکے دے کے نکال دیں گے. کیونکہ اگر کرام ہو، کرام کا دسترخوان ہو، تو وہ یتیموں فقیروں کو بھی نوازیں گے، ان کی رعایت کریں گے. لیکن کمینے ہیں اور یہ یتیم بچے ہیں، تو ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا اس دسترخوان پر. تو کہہ رہے ہیں اضیعو، انتم اضیعو، تم اس سے بھی زیادہ ذلیل اور رسوا اور ضائع ہونے والے ہو. آپ یہ تعبیر کہیں بھی سیٹ کر سکتے ہیں. ان المسلمین فی هذه الایام اضیعو من الایتام فی مأدبۃ اللئام صار العلماء بی انحطاطهم الخلق وبتدهورهم الدين في هذا العصر اضيع من الايتام في مأدبۃ اللئام. علماء اپنے انحطاط اور تنزل اخلاقی کی وجہ سے کمینوں کے دسترخوان پر یتیموں سے بھی گئے گزرے ہو گئے ہیں. وقد استقبلكم عدوكم بجيشه، اور وقد استقبلكم عدوكم، اور تمہارے سامنے ہو گیا ہے اس کا دشمن، تمہارا دشمن تمہارے سامنے ہو گیا ہے. تمہارا استقبال کیا، یعنی تمہارے سامنے آ گیا ہے. بجیشہ، اپنے لشکر کے ساتھ. دشمن تمہارے مقابلے پر آ چکا ہے. استقبلكم، واسلحته، یہ واو حالیہ ہے. وَأَسْلِحَتُهُ وَأَوْقَاتُهُ وَأَسْلِحَتُهُ وَأَقْوَاتُهُ مَوْفُورَةٌ،
और दुश्मन इस हाल में आया है तुम्हारे सामने कि उसके असलहा और उसके कील कांटे व अकवातुहु, कूत उनकी जमा अकवात, और उसका सामान रसद, उसका तोशा, कूत माने गिजा, जाद तोशा, उसकी जमा अकवात, उसका सामान रसद और उसकी गिजा की अशिया और तोशे वगैरह, मौफूरतुन, बड़ी वाफिर और मुकम्मल मकदार में है, मुकम्मल है, मौफूर माने मुकम्मल, वफरहु यानी अकमलहु, वजअलहु कामिलन, मौफूरुन ऐ मुकम्मलुन, असलहा पूरे हैं, सामान रसद भी मुकम्मल है तुम्हारे दुश्मन का, وَأَنْتُمْ لَا وِزْرَ لَكُمْ إِلَّا سُيُوفُكُمْ, इस जगह पर गौर कीजिएगा, वजर इसको अक्सर लोग पढ़ते हैं वजरा, وَأَنْتُمْ لَا وَزَرَ لَكُمْ إِلَّا سُيُوفُكُمْ, और दलील में कुरान की आयत पढ़ते हैं, كَلَّا لَا وَزَرَ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ, कि कोई पनाहगाह नहीं है तुम्हारे रब की तरफ, तुम्हारा पलटना है, इला रब्बिकुम यौम, उस दिन तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ लौटना है, तो विज्र के मायने होते हैं पनाहगाह के, वजर के मायने, वन कल्ला ला वजर इला रब्बिका यौम इदिनिल मुस्तकर, मलजाओ मावा के, तो कुरान की इसी आयत से ला वजरा पढ़ते हैं, कल्ला ला वजारा, कि तुम्हारे लिए कोई पनागा नहीं है सिवाय तुम्हारी तलवारों के। लेकिन हमें इसमें गौर है और ये हमारे नजदीक महल नजर है, ये बात काबिल गौर है, ये बात क्यों, क्योंकि यहां असलहा के लिए ये आया है, व असलहतुहु, दुश्मन की असलहा और दुश्मन की गिजा कामिल है, और तुम्हारे पास कोई असलहा नहीं है सिवाय तलवार के, तो ये असलहा के मुकाबले में, जैसा कि वह अकवातुहु के मुकाबले में वाला अकवाता है आगे, दुश्मन के असलहा कामिल है, तुम्हारे पास कोई असलहा नहीं है, दुश्मन की गिजा मुकम्मल है, तुम्हारे पास कोई गिजा नहीं है, तो विज्र के मायने असलहा के आते हैं, उसकी जमा औजार है, हत्ता तदअ الحرب اوزارها, तो विज्र के मायने सिलाह के आते हैं, तो यहां असलहतु العدو موفوره وانتم لا سلاح لكم الا سيوفكم, और तुम्हारे पास कोई सिलाह नहीं है सिवाय तलवार के, इससे मुस्तस्ना भी मुत्तसिल होगा, क्योंकि तलवार सिलाह की जिन्स ही से है, तो لا وزر اي لا سلاح الا السيوف, तो इसलिए यहां वजारा नहीं बल्कि विजरा पढ़ना हमारे नजदीक ज्यादा बेहतर और ज्यादा मुनासिब है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। आप लुगत में देखिएगा वजर के मायने मलजा व मावा, विजर के मायने सिलाह, तो यहां सिलाह की बात चल रही है, सुयूफ भी असलहा में है। वअंतुम ला विजर लकुम इल्ला सुयूफुकुम, तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं है सिवाय तलवारों के, टूटी फूटी तलवारों के, और दुश्मन के पास मजबूत असलहा है, हर तरह के नए नए असलहा। वला अकवाता, तुम्हारे पास कोई सामान रसद और तोशा नहीं है, इल्ला मा तस्तखलिसूनहु, मगर जो तुम छुड़ा लो अपने दुश्मन के हाथों से, इस्तखलस माने छुड़ाना, यंबगी अन नस्तखलिसा मुकद्दसातीना मिन अईदिल अदूवी, आप कह सकते हैं ऐनुनकिव, व इन इम्तद्दत बिकुमुल अय्यामु अला इफ्तिकारिकुम, और अगर तुम्हारा जमाना लंबा होता गया, इन इम्तद्दत बिकुमुल अय्याम यानी इम्तालत बिकुमुल अय्याम, अगर तुम्हारे दिन इम्तिदाद पकड़ते गए, तूल इख्तियार करते गए, अलफ्तिकारिकुम तुम्हारी इस गुरबत और बेसरो सामानी के बावजूद, वलम तुंजिजू लकुम अमरन, और तुमने कोई मुआमला पूरा नहीं किया, अंजजा माने पूरा करना यानी फतेह नहीं कर सके, और दिन
लंबे होते रहे। लम तुंजिजू लकुम अमरन ए लम तफ्तहू फतहन, तो अगर तुम फतेह नहीं कर सके और अपना अम्र मुकम्मल नहीं कर सके, अंजस्ता अमलका, आप कहेंगे हल अंजस्ता अमलका, क्या आपने काम मुकम्मल कर लिया, तो आप जवाब देंगे नाम अंजस तो या उस्ताद अमली, मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया। अंजस तुल मुहिम्मा अल्लती अमरतनी बिहा, मैंने वो मुहिम पूरी कर ली जिसका आपने मुझे हुक्म दिया था। अंजजा युंजिजु इंजाजन, और नजजा युंजिजु मैंने पूरा हो जाना फौरी तौर पर, और अंजजा फौरी तौर पर मुकम्मल। नजजल अमरु ऐ तम्मल अमरु, तो अगर तुम्हारे दिन लंबे होते रहे और फतेह नहीं कर सके, जहाबरी हुकुम, तो तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। जहाबरी हुकुम यानी तुम्हारी ताकत खत्म हो जाएगी। वतअवदतिल कुलूब मिन रुबिहा मिनकुमुल जुरअता अलैकुम, तअवदत का मफ़ऊल है अलजुरअता, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, तुम्हारी ताकत खत्म हो जाएगी, और दिल मिन रुबिहा मिनकुम तुमसे मरऊब होने के मुकाबले में, तुमसे मरऊब होने के बजाय, मिन बदल का है, तुमसे मरऊब होने के बजाय दिल इवज में ले लेंगे अलजुरअत अलैकुम, तुम्हारे ऊपर जुरअत, यानी अभी तो दुश्मनों के दिलों में तुम्हारा रौब बैठा हुआ है। रौबिहा यानी रौबिल कुलूब मिनकुम, दिलों से मुराद दुश्मनों के दिल, दुश्मनों के दिल तअवज़ा माने इवज में लेना, दुश्मनों के दिल तुमसे मरऊब हैं, तो इसकी जगह पर तअवज़त इवज में ले लेंगे अलजुरअत अलैकुम, तुम्हारे खिलाफ जुरअत, फिर तुम पर चढ़ाई कर देंगे, वो डरेंगे नहीं क्योंकि वो समझेंगे फतेह नहीं कर सक रहे मुसलमान। तअवज़ा या तअवज़ा माने इवज में लेना। فدفعوا عن انفسكم خذلان هذه العاقبه من امركم, तो तुम अपने आप से दूर करो इस अंजाम की रुसवाई। खिजलान माने रुसवाई, इस अंजाम यानी ये दिन देखना पड़े, इस अंजाम की रुसवाई। मिन अमरिकुम, तुम्हारे इस मामले में यानी तुम्हारी इस जंग में तुम्हें ये अंजाम देखना पड़े और ये जिल्लत बर्दाश्त करना पड़े, इसको दूर कर लो यानी जल्दी फतेह कर लो। कैसे दूर कर लो अंजाम की ये रुसवाई? बिमुनाजजति हादत तागियती, इस बादशाह से मुकाबला करके। ना जजा युनाजिजु मुकाबला करना, अंजजा मैंने पूरा करना, ना जजा आपस में मुकाबला करना फौरी तौर पर इस दुश्मन से मुकाबला करके, मुकाबला आराई करके। तागिया ये मुबालगे की ता है, तागी से मुराद बादशाह है, दुश्मन का बादशाह, जैसे दाइया दाई को कहते हैं, ता मोनस की नहीं है, इसीलिए हादा आया। इस तागी और बागी बादशाह से मुकाबला करके तुम अंजाम की रुसवाई अपने आप से हटा लो। फकद अलकत बिही इलैकुम मदीनतुल हसीना, क्योंकि उसको तुम्हारे सामने पेश कर दिया है उसके महफूज शहर ने, यानी तुम्हारे सामने वो आ गया है और उसके शहर ने तुम्हारे सामने उसको निकाल दिया है। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين.